स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का एम टेक्नोलॉजी चैनल में। और आज की जो वीडियो रहेगी फ्रेंड्स वो सीएनसी मशीन से संबंधित रहेगी। यानी सीएनसी और बीएमसी से जो क्वेश्चन गवर्नमेंट एग्ज़ाम या आईटीआई स्टूडेंट के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, अधिकतर इसरो में भी सीएनसी से संबंधित क्वेश्चन आ रहे हैं। हमारे भी ऑर्डिनेंस में भी सीएनसी से संबंधित बहुत क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं, तो उनसे रिलेटिव वीडियो रहेगी फ्रेंड्स आज। और वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए यूज़र हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सामने बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए ताकि मेरी आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रहेगी वो आप तक जल्दी से पहुंच सके। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स आज की वीडियो। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स, इसमें एम कमांड इज यूज फॉर स्टार्टिंग ऑपरेशन एंड कंप्लीट रेवोल्यूशन साइकिल M03 मीन्स। यानी कि फ्रेंड्स M03 के बारे में पूछा गया कि जो एम कोड में कमांड में ऑपरेशन शुरू करते हैं तो M03 का प्रयोग हम किस लिए करते हैं। जब भी एम कमांड M03 का यूज़ किया जाता तो हमेशा स्पिंडल को सीएनसी मशीन का जो स्पिंडल होता है उसको क्लॉकवाइज मोशन में घुमाने के लिए हम M03 का प्रयोग करते हैं सीएनसी मशीन पे। फिगर में आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से हम M03 का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है फ्रेंड्स, इसमें पूछा गया है XYZ एक्सेस ऑफ सीएनसी मशीन विच पॉइंट इज यूज फॉर मेजरमेंट। यानी कि फ्रेंड्स जब पूछा गया सीएनसी मशीनों में XYZ एक्स मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो जब भी फ्रेंड्स XYZ सीएनसी हो या बीएमसी मशीन, क्योंकि XYZ हमेशा बीएमसी पर यूज़ किया जाता है और सीएनसी पे हमेशा जो है XY दो चीज़ें यूज, XZ दो चीज़ यूज होती है और जो बीएमसी होती है उस पर XYZ तीनों चीज़ यूज होती है। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्क ऑफसेट लेने के लिए, यानी कि वर्क 0 पॉइंट पे ले जाने के लिए हम XYZ का प्रयोग करते हैं सीएनसी मशीन पर और XYZ का प्रयोग करते हैं हम ज़्यादातर बीएमसी पर। तो अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया है हैविंग 5 mm पिच ऑफ स्क्रू एंड ड्राइविंग रोटेशन ऑफ 40 अनुपात रेशो 40 40:1 व्हाट इज लीड ऑफ मिलिंग मशीन। यानी कि फ्रेंड्स में पूछा गया है पेंच के 5 mm का स्क्रू की पिच है और 40:1 के उसमें मिलिंग ऑपरेशन में नेतृत्व करना है। यानी कि मिलिंग ऑपरेशन करके हमें जो है 5 की पिच में 40:1 में हमें मिलिंग का थ्रेडिंग बनानी है, यानी कि लीडिंग स्क्रू 5 mm की पिच की लीडिंग स्क्रू। तो उसके लिए जो डाया पूछा गया, डाया क्या रखा जाएगा, तो 40:1 है। मैं आपको फिगर में यहाँ पे दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से उस रेशो को हम निकालेंगे। तो इसमें जो है 200 mm इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिगर में आप देख सकते हो इस प्रकार से उसे निकाला जाता है कि 5 mm की पिच वाली स्क्रू में हम डिवाइडिंग रेशो जो है 40:1 किस प्रकार से मिलिंग मशीन पर निकालेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स पूछा गया है नेम ऑफ यूनिट इज यूज टू कमांड द सीएनसी मशीन। यानी कि यूनिट का नाम सीएनसी मशीन को कमांड करने के लिए किया जाता है। किस यूनिट का प्रयोग किया जाता है सीएनसी मशीन पर कमांड देने के लिए। तो कंट्रोल यूनिट जो होता है हमेशा सीएनसी मशीन को कमांड देता है कि आगे हमें क्या काम करना है। तो हमेशा कंट्रोल यूनिट होता है। अगर हमें किसी चीज़ को सेव करना है, प्रोग्राम को सेव करना है, तो उसके लिए मेमोरी यूनिट होती है। इनपुट जो यूनिट होती है वो दूसरी चीज़ है और आउटपुट दूसरी चीज़ है। यानी कि कितना आउटपुट आएगा टोटल आपके सीएनसी मशीन पर साइड में आएगा कि आपने इतना ऑपरेशन निकाल चुका है। इनपुट मतलब आप निकाल रहे हो और आउटपुट मतलब आप निकाल चुके हो। तो अगला क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स पूछा गया है नेम ऑफ यूनिट यूज टू प्रेसिंग द डाटा इन सीएनसी मशीन। यानी कि सीएनसी मशीन पर किस यूनिट के अंतर्गत हम डाटा को सेव करते हैं, यानी कि प्रोग्राम को सेव करते हैं। तो जब भी जो भी यूनिट होता है फ्रेंड्स वो होता है मेमोरी यूनिट। यानी कि मेमोरी यूनिट में ही प्रोग्राम सेव किए जाते हैं और हम जब भी पेन ड्राइव में हम कोई प्रोग्राम लेके आते हैं तो उसके बाद हम सीएनसी मशीन पर उसे मेमोरी यूनिट पर रखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स पूछा गया M0 कमांड मीन्स। यानी कि M01 कमांड मीन्स पूछा गया है इनकी सीएनसी मशीन पर M0 कमांड मिस क्या होता है। तो हमेशा सीएनसी मशीन पर स्टॉपिंग प्रोग्राम कंडीशन, यानी कि जो प्रोग्राम स्टॉप कंडीशन में करने के लिए हम M01 का कोड का प्रयोग करते हैं। और M30 का आपको पता है कि आप एंड ऑफ प्रोग्राम एंड रीसेट के लिए M30 का प्रयोग करते हैं।
तो स्टॉप प्रोग्राम कंडीशन, इसका प्रयोग हम M01 के लिए करते हैं CNC मशीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स पूछा गया, CNC मशीन इज फाइंडेड बाय अमेरिकन साइंटिस्ट जॉन पर्सन इन, यानी कि पूछा गया कि जो जॉन पर्सन साइंटिस्ट था अमेरिका का, उसने CNC मशीन की स्थापना कब करी थी, तो किस सन में करी थी ये पूछा गया है। और अधिकतर गवर्नमेंट एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसरो में पूछा गया था कि CNC मशीन फाइंडेड बाय अमेरिकन साइंटिस्ट जॉन पर्सन, यानी कि जॉन पर्सन के द्वारा CNC मशीन को कब खोजा गया था, तो 1952 में जो है, सन 1952 में इसको खोजा गया था। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कि ऑप्शन बी, यानी कि 1952 में जॉन व्यक्ति अमेरिकन साइंटिस्ट जो था उसने CNC मशीन की फाउंडेड यानी कि खोजा गया था। तो अगला क्वेश्चन जो फ्रेंड्स पूछा गया है, फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड ऑफ CNC ड्रिलिंग मशीन वाई एक्सेस, यानी कि आगे और पीछे CNC मशीन ड्रिलिंग मशीन में वाई एक्सेस क्या कार्य करती है, तो जो CNC मशीन में होती है यहाँ वाई एक्सेस कार्य करती है, क्योंकि वाई एक्सेस यहाँ पे कॉलम का कार्य करती है, यानी कि ड्रिल को ऊपर से नीचे आगे और पीछे का काम करती है। तो यहाँ पे वाई एक्सेस वो कार्य करती है, यानी कि कॉलम का कार्य करती है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड पूछा गया है, मीन्स प्रिंसिपल ऑफ CNC मशीन, यानी कि CNC मशीन का मुख्य सिद्धांत क्या है, तो जो CNC मशीन का मुख्य सिद्धांत होता है, तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो आंसर है, यानी कि CNC मशीन का मुख्य सिद्धांत, इसका का आंसर है प्रोडक्शन स्क्वायरनेस इज वर्कशॉप इज स्टोर्ड बाय ब्लॉक नंबर इज मशीन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स पूछा गया है, 4 फेस कॉपिंग टाइप टेम्पलेट इज यूज, यानी कि चेहरे की नकल के लिए प्रत्येक टेम्पलेट का उपयोग किया जाता है। जब भी फ्रेंड्स किसी चीज़ को कॉपी करने के लिए हमेशा टेम्पलेट का प्रयोग किया जाता है। हमेशा किसी भी चीज़ को हमें डुप्लीकेट यानी कि 2-2, 3-3, 4-4 प्रोडक्शन में ज्ञात करने, तो उसके लिए टेम्पलेट का यूज़ किया जाता है। तो चेहरे के टेम्पलेट हमेशा, चेहरे के लिए हमेशा प्लेट टाइप टेम्पलेट का यूज़ किया जाता है, नहीं कि प्लेट का यूज़ किया जाता है। फिगर में आप देख सकते हैं, इस प्रकार के चेहरे की नकल बनाने के लिए हमें इस प्रकार प्लेट टेम्पलेट टाइप का प्रयोग किया जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कॉपिंग यूनिट ऑफ कॉपिंग लेथ इज वर्क ऑन, यानी कि कॉपिंग लेथ के बारे में पूछा गया है, यानी कि नकल करने वाली लेथ के बारे में पूछा गया है इसमें। तो जिसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हाइड्रोलिक पावर्ड सिस्टम से हम कॉपिंग लेथ को चलाते हैं कॉपिंग यूनिट के द्वारा। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। फिगर में आप देख सकते हैं किस प्रकार की कॉपिंग लेथ होती है और किस प्रकार से इसमें हाइड्रोलिक पावर सिस्टम से इसे चलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स पूछा गया, 4 मेजर जीरो ऑफसेट डायमेंशन ऑफ CNC मशीन मोड इज सेट, यानी कि CNC मशीन पर शून्य ऑफसेट आयामों को मापने के लिए किस मोड पर हमें जाना होता है। तो जब भी फ्रेंड्स CNC मशीन पर जीरो ऑफसेट डायमेंशन हम सेट करते हैं, तो उसके लिए हम हमेशा पहले जॉग मोड में जाते हैं, उसके बाद ये हम शून्य ऑफसेट के आयामों को माप पर मोड पर लेते हैं, यानी कि डायमेंशन हम जीरो ऑफसेट लेते हैं जॉग मोड में जाके। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जॉब टर्निंग ऑफ ऑन CNC मशीन 50 mm डाया टर्न विद प्रोग्राम साइड ट्रायल रन 50.1 mm एट प्रोडक्शन टाइम फॉलोइंग विच आइडिया यूज टू करेक्ट डाया मेकिंग होल कॉपीराइट। तो जो फ्रेंड से पूछा गया है कि 50 mm डाया मोड में हमें जॉब को बनाना, उत्पादन करना है। ट्रायल रन जो दिया गया है 50.1 mm दिया गया है, जिसके बाद की आइडल के लिए जो उसका डाया होता है बनाने के लिए सही डाया का इस्तेमाल कॉपीराइट के द्वारा हम किस प्रकार से करेंगे। तो जब भी फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछा गया कि क्या उसमें इंक्रीज़ करेंगे या इंक्रीज़ करेंगे, हमें 50 mm का डाया बनाना है जॉब टर्न करके प्रोग्राम करके, तो उसके लिए हम 50 mm में क्या हम इंक्रीज़ करेंगे या डिस इंक्रीज़ करेंगे ऑफसेट को। हमेशा ऑफसेट को हम डिस इंक्रीज़ करते हैं। जब भी फ्रेंड्स हम 50 mm का कोई डाया बना रहे हैं, यानी कि हमें 100 की रॉड मिली हुई है, उससे हमें 50 mm का डाया बनाना है, तो उसके लिए हमें जब तक हमारा टूल जो है 50 mm का डाया कवर अप करेगा वो कम से कम 0.1 घिस भी चुका होगा। तो हमेशा उसमें क्या करते हैं, डिस इंक्रीज 50 mm का हम कभी डाया फाइनल नहीं बनाते एकदम से, क्योंकि हम उसमें 0.05 mm जो होता है, यानी कि 50 माइक्रोन
हमेशा डिस इंक्रीज करके चलते हैं। ऑफसेट टूल का जो ऑफसेट लेते हैं वो 50 माइक्रोन ऊपर लेते हैं टूल का ऑफसेट। हमेशा टूल का ऑफसेट 50 माइक्रोन कम रखा जाता है, इसलिए डिस इंक्रीज रखा जाता है। इसलिए हम उत्पादन यानी कि प्रोडक्शन या उत्पादन मात्रा तभी हम बढ़ाते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया फॉर मेजरिंग सिस्टम हैविंग बेल्ट इन कोऑर्डिनेट्स इन दिस सिस्टम इज कॉल्ड जीरो पोजीशन पेज डिस्प्ले बाय परमिशन ऑफ मंजल डोल कॉपीराइट। यानी कि फ्रेंड्स से पूछा गया है कि जीरो पोजीशन जब हम लेते हैं तो उसके लिए हम किस चीज़ का प्रयोग करते हैं। तो उसके लिए हम हमेशा वर्क ऑफसेट का प्रयोग करते हैं। जब भी हमें कोऑर्डिनेट के लिए हम वर्क ऑफसेट पॉइंट का प्रयोग करते हैं, वर्क ऑफसेट पॉइंट का। तो इसमें करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा वर्क जीरो पोजीशन के लिए हमें वर्क जीरो पॉइंट का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया है टूल सेटिंग ऑन एनसी मशीन ऑन यूनिट टर्म्स ऑफ सर्विस पेज डिस्प्ले बाय परमिशन ऑफ मंजल। यानी कि फ्रेंड्स इसमें पूछा गया है कि जो एक सीएनसी मशीन का टूल सेटिंग होती है, मेन्यू होती है, उसमें पृष्ठों की संख्या शर्तें पूछी गई हैं कि पृष्ठों की शर्तें किस हिसाब से रखी जाती हैं। तो जो एनसी मशीन का अन्य खाली स्थान, यानी कि इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। यानी कि एनसी मशीन जो होती है उसके हिसाब से हम टूल सेटिंग जो है एनसी मशीन, यानी कि जिसमें सिर्फ 2x और z का ही बोर्ड लगा हुआ होता है, जिसमें कि सिर्फ उतना आता है कि हमें 10 mm अगर मेटल टर्न करना है तो 10 mm की डिटेल उसमें डाली जाती है। तो उसमें क्या है, खाली स्थान। अन्य बाकी जो एनसी मशीन होती है उसमें खाली जेड और एक्सेस का यूज़ किया जाता है, बाकी सारे खाली स्थान होती है। यानी कि वहाँ पे कुछ एम्प्टी होती है। ऑन एनसी मशीन अदर एम्प्टी, सिर्फ एनसी मशीन पूरी एम्प्टी होती है, वहाँ किसी और चीज़ से नहीं होती। ना वहाँ उसमें वाई होता है, ना ही उसमें हम सिस्टम में कभी डाया को बढ़ा घटा सकते हैं। सिर्फ एक ही चीज़ हम उसमें कर सकते हैं, एक बार हमने 10 mm की टर्न मार दिया तो उसे 10 mm तक जाना होता है बस। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो के अपडेट में। थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक देखने के लिए।